बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक जी। कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला से मेरी दुआ है आप अपने घरों में खुश रहें, आबाद रहें। तो जी आज मैं बहुत ही मज़े की रेसिपी लेके आई हूँ, बेसन वाला चिकन। ये अलग स्टाइल से बनती है और बहुत ही मज़े की बनती है, बहुत ही कुरकुरी सी बनती है। और आप भी ज़रूर ट्राई किया कीजिए मेरी हर रेसिपी, और ज़रूर ये भी ट्राई करें और मुझे ज़रूर फीडबैक दीजिएगा। और मेरी वीडियो एंड तक देखें ताकि कोई पार्ट आप मिस ना करें। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बना रही हूँ फ्राई चिकन बेसन वाला। 4 किलो चिकन लिया है और लेग पीस ज़्यादा है चिकन के, दूसरा जो है ना बोनलेस, और वो दूसरा ये कम है। और इसके लिए मैं इसके अंदर डालूँगी 3 से 4 खाने के चम्मच लहसुन के, ठीक है। और इसमें डालूँगी, ना बंद कर दीजिएगा, ये वाला खाने का चम्मच दही, 3 4 5 खाने के चम्मच, ठीक है जी। और अब इसमें जाएंगे, लेमन का जूस जाएगा 7 अदद, तकरीबन 7 अदद। मैं लेमन काट के उसका जूस निकाल के वो डालूंगी। बंद करके, बहुत मज़े का बनता है ये चिकन, एक दफ़ा आप भी ट्राई कीजिए और आपके मेहमान जो है ना वो उंगलियां चाटते रह जाएंगे, इतना मज़े का चिकन बनेगा। बंद करते हैं। ये 1 खाने का चम्मच नमक, 1 खाने का चम्मच पिसा हुआ गरम मसाला, 1 खाने का चम्मच, थोड़ी सी ये स्पाइसी होती है कुटी, जो ये चिकन होती है, लेकिन आप अपने जायके के हिसाब से आप इसमें मसाले डाल सकते हैं। तो मैंने तकरीबन 1 से थोड़ा सा कम जो है ना कुटी हुई लाल मिर्च डाली है, यानी कि चिली फ्लेक्स। और 1 टीस्पून काली मिर्च, एक टेबल स्पून ज़ीरा, हाफ टी स्पून लाल मिर्च, और 1 टीस्पून इसमें सूखा धनिया। सूखा धनिया मैं साबुत मंगवा के ना, साबुत धनिया मंगवा के उसको तवे पे भून के फिर मैं ये इस्तेमाल करती हूँ, बहुत अच्छी खुशबू आती है उससे, वो एक अलग सा टेक्सचर आता है ज़ीरे को भी और सूखा धनिया, ये दोनों चीज़ें। थोड़ा सा इसके अंदर 1 टीस्पून चाट मसाला। अच्छा जी, इसमें थोड़ा सा कलर के लिए रेड, जो है ना जर्दे का कलर, जो येलो फूड कलर होता है ना, वो थोड़ा सा मैं पिंक सा डाल रही हूँ, ज़्यादा नहीं इसका मैंने कलर करना, थोड़ा सा ही करूँगी। अब हम इसके अंदर डालेंगे जितना पानी, जिसमें हमारा चिकन जो है ना वो डूब जाए, उतना पानी डालना है हमने, जिसमें ये 3 हिस्से गल जाएगा हमारा चम्मच जो चिकन है। ये जो है ना इसका भी पानी निकलेगा। 1 मिनट, चम्मच है, ये देखिए, इसको अच्छे तरीके से साथ बन के कर दें। इसको मैं अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी और अब इसको मैं पकने के लिए रख दूँगी तेज़ आंच पे। पहले तेज़ आंच पे, उसके बाद फिर मैं इसमें पानी थोड़ा सा और डलेगा। चलिए, फिर मैं चूल्हे पे रखने लगी। अब ये पकेगा
तकरीबन ये आधा घंटा लेगा पकने के लिए, क्योंकि चिकन ज़्यादा है तो इसको थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा। तो ये अब इसके ऊपर हम रख देते हैं ढक्कन, और जब इसके बॉयल आएंगे फिर हम ये ढक्कन उठा देंगे। मैं अभी आपको थोड़ी देर तक बताती हूँ। इसका जो हमने बैटर रेडी करना है उसके लिए हमें चीज़ें चाहिए, ऐसे करके साइड में। एक पाव बेसन होगा, और अगर आपको ज़्यादा ज़रूरत हो, देखें कम है तो फिर और ज़्यादा डाल लें। ये तकरीबन पाव से थोड़ा ज़्यादा है। चिकन हमारी 4 kg है ना, तो उसके हिसाब से है। और इसमें हम डालेंगे 4 चम्मच कॉर्नफ्लोर के, भर के नहीं डालने, बस नॉर्मल से, ठीक है। चलिए, इसके साथ हम डालेंगे तिल। इसको भी मैंने भून के रखा होता है, बहुत मज़े का बनता है ये। इसको मैंने पैन में डाल के ना इसको हल्का सा लाइट सा इसको भून लेती हूँ मैं, तो ये बड़ा अच्छा मज़े का लगता है। और अच्छा जी, इसके अंदर फिर मैं आगे का प्रोसीजर आपको बताऊंगी। इसके अंदर हमने कौन सा पानी डालना है, यही इसका सीक्रेट है। और ये इंशाल्लाह बहुत मज़े की बनेगी, और आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये आपको चिकन कैसी लगी, ठीक है। चिकन उठा दिया था, और अब इसका पानी जो है ना आस्ता आस्ता ख़त्म हो रहा है, और इसके बाद मैं आगे का प्रोसीजर आपको बताती हूँ। तकरीबन इसको अभी और भी 10-15 मिनट और लगेंगे, तकरीबन आधा घंटा 35 मिनट लगते हैं इसको। ये देखें जी, ठंडा होने के बाद ये देखें कितना ठंडा हो गया। इसको तकरीबन 1 घंटा मैंने डीप फ्रीज़र में रखा था। डीप फ्रीज़र, अच्छा जी, ये देखें इसको मैंने 1 घंटे के लिए फ्रिज में रखा था, और ये इस तरह ठंडा हो गया। अब इसके ऊपर मैंने पानी जो बचाया था तकरीबन 2 गिलास, इसका जो सूप निकला था, यखनी निकली थी ना चिकन की, वो मैंने 2 गिलास वो बचा ली थी। वो मैंने सारा नहीं उसका सुखाया पानी। अब वो ही मैं इसकी यखनी लेके मैं बेसन को उसके साथ जो है ना वो मैरिनेट करूँगी, और फिर मैं चिकन के ऊपर लगाऊँगी। मैंने 2 गिलास यखनी बचाई थी, तो चिकन मैंने निकाल लिया था। तो अब इसको ठंडा कर लिया है मैंने, ये देखें हाथ में लगा रही हूँ, ठंडा है। अब इसको मैं बेसन में घोल लूँगी। अच्छा जी, इसको मैंने पतला पतला जो बेसन है ना वो घोल के इसके ऊपर लगा लिया था, और इसको फिर मैंने दोबारा 10-15 मिनट के लिए फ्रिज में रख दिया था, फ्रीज़र में, ताकि ये इसका जो बेसन है वो अच्छे तरीके से चिकन के पीसों पे लग जाए, तो वो जब हम फ्राई करें तो ये उतरे ना। तो ये बेसिक इसकी टिप होती है कि जब हम कोई चीज़ ऊपर लगाते हैं, कोई बेसन, कोई इस तरह की चीज़ें, तो उसको 10 मिनट के लिए आप ज़रूर फ्रिज में रखा करें, फ्रीज़र में, ताकि वो उसका जो है ना वो अच्छा सा कोटिंग जो है ना वो जम जाए। तो चलें जी, अब इसमें हम फ्राई करते हैं, खुले जो डीप फ्राई हमने करना है इसको हमने हिलाना नहीं है जब तक इसका जो एक हिस्सा खुद ब खुद ये चिकन बाहर ना आए, क्योंकि इस तरह ये चिकन जो है ना चिपक जाता है। जब अच्छे तरीके से एक साइड से ये पक जाएगा तो उसके बाद हम इसको फिर पलटा लेंगे। देखो जी कितने मजे का बन रहा है। चलें जी, ये इसका मैंने 5 मिनट के बाद इसको मैंने उठा लिया है, और अब ये इस तरफ से रेडी होगा। बस
ये हो गया फ्राई और इसको मैं अब यहाँ पे निकालने लगी हूँ ताकि इसका ऑयल जो है ना वो इसके अंदर से निकल जाए सारा। ये दिखाओ ना मैं जिसके अंदर निकाल रही हूँ। अच्छा जी, माशाल्लाह देखें ये कितनी प्यारी लुक आई है इसकी और खाने में तो बहुत ही लाजवाब, बहुत ही मज़े की। और आप भी ज़रूर ट्राई करेंगे, मुझे यकीन है। तो इंशाल्लाह दोबारा मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, नई पॉजिटिविटी के साथ। अपना ख्याल रखें, अपने प्यारों का ख्याल रखें, खुश रहें, आबाद रहें। जाते जाते अल्लाह हाफिज़।